टोटल पंप से मैं वॉश करवा रहा हूँ। ये मेरी बाइक इतनी गंदी है, ठीक है। ये देखिए, ये बारिशों की वजह से ऐसे हुआ हुआ है। तो अब इन्होंने केमिकल यूज़ की है मेरी बाइक पर, और ये देखिए कितना साफ रिम हो गया। अभी मैं आपको दोबारा अगला रिम भी दिखाऊंगा। किरा इन्ना केमिकल हाँ एक है किरा सारे ही रिम नवा कर देता है जी। ये शादमान में पेट्रोल पंप है, फातिमा मेमोरियल के सामने। बहुत अच्छी सर्विस करते हैं, सुना था मैंने।